एक घने जंगल में नन्ही सी चिड़िया चिन्नू रहती थी। उसका घोंसला ऊंचे पेड़ पर था। चिन्नू हर दिन सुबह मीठे गीत गाती और आसमान में उड़ान भरती। एक दिन तेज आंधी आई, पेड़ हिलने लगा और उसका घोंसला नीचे गिर गया। चिन्नू बहुत उदास हो गई, लेकिन हार नहीं मानी। वो सूखी टहनियां, पत्ते और नरम घास ढूंढकर नया घोंसला बनाने लगी। रास्ते में उसे गिलहरी और खरगोश मिले, जिन्होंने उसकी मदद की। तीनों ने मिलकर सुंदर घोंसला तैयार किया। शाम तक नया घर तैयार हो गया। चिन्नू ने सीखा कि मुश्किलें चाहे कितनी भी बड़ी हो, हिम्मत और दोस्ती से हर समस्या हल हो सकती है। अगले दिन उसने और भी मधुर गीत गाया, जैसे अपनी मेहनत का जश्न मना रही हो। सीख, मेहनत और दोस्तों की मदद से हर कठिनाई आसान हो जाती है।